अगर तुम्हारी परछाई बोलने लगे तो? एक आदमी देखता है, उसकी परछाई तेज से हिल रही है। अचानक परछाई बोलती है, झूठ बोलना बंद कर। वो डर जाता है। परछाई हर झूठ पकड़ लेती है। एक दिन वो सच बोल देता है। परछाई मुस्कुराती है और गायब हो जाती है। अब उसे परछाई की जरूरत नहीं, वो खुद सच बन चुका है। अगर तुम्हारी परछाई सच बोले, लाइक और ऐसी कहानियों के लिए सब्सक्राइब।